हेलो गाइस, आपका अपना चैनल साहिल ऑटो वर्क्स में स्वागत है। उम्मीद करता हूँ हमेशा आप खुश रहे और मेरे वीडियो को देखें। आज मेरे पास पल्सर आया इंजन बनाने के लिए, लेकिन बहुत छोटा सा फॉल्ट है। अब ये पल्सर है, ये कस्टमर दिया है। अब इसको हम दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है। आइए देखिए, ये पल्सर है। तो ये पल्सर है क्या है कि ये गाड़ी बिल्कुल देखिए, आप स्टार्ट करके मैं दिखा रहा हूँ। आप देखिए इसमें मीटर है, ठीक है। अब मैं इसे मैं स्टार्ट करूँगा। स्टार्ट करने के बाद बताऊँगा। देखिए ये जो है, इस सलेंसर को देखिए, झनझनाहट का पूरा आवाज़ आ रहा है इसमें इसीलिए आवाज़ आ रहा है क्योंकि ये प्लेट ढीला है। ये प्लेट आप देख सकते हैं, ये प्लेट का स्क्रू पूरा ढीला है, जिसके वजह से आवाज़ हो रहा है। और कस्टमर का गाड़ी जो है सो बोल रहा है इंजन बनाने के लिए, तो मैं बिना इंजन बनाने कर ठीक ही करूँगा। मैं इस बोल्ट को खोलूँगा और खोल के देख सकते हैं आप, ये बोल्ट खुला हुआ है, पूरा हाथ से खुल रहा है। इसको सिर्फ टाइट करना है। आप देख सकते हैं ये हाथ से खुल गया है पूरा, तो इसे टाइट करना है। मैं इसे टाइट कर दूंगा। अभी तो मैं ऐसे ही फंसा दे रहा हूँ। फंसा देने के बाद मैं इसे टाइट करूँगा, पूरा आवाज़ को ठीक कर दूँगा। अब देख सकते हैं अभी बहुत कम हिल रहा है और आवाज़ भी ख़त्म लगभग हो चुका है। अब मैं गाड़ी को स्टार्ट करके साउंड सुनाता हूँ, आपको साउंड सुना कर दिखाऊँगा कि इसमें आप देख सकते हैं कि ये पल्सर का जो है आवाज़ बिल्कुल नम नया है। नया पल्सर का आवाज़ है, इंजन में ज़रा सा भी आवाज़ नहीं है। तो ये गाड़ी का इंजन का आवाज़ बोल रहा था, तो आवाज़ को मैंने सोल्व कर दिया। तो ये गाड़ी का साउंड है, जिसके वजह से ये बोले साइलेंसर में बोल्ट ये सामने फ्रंट का है जो बिल्कुल ढीला हो चुका है। मैं खोल कर दिखा रहा हूँ हाथ से। तो ये हाथ से ठीक होने के बाद, इसको टाइट करने के बाद ये आवाज़ ख़त्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये बोल्ट खुल गया है। मैं इसे टाइट कर रहा हूँ। अभी तो टूल्स मेरे पास नहीं है क्योंकि मैं ब्रेक डाउन में आया हुआ हूँ, और ये आवाज़ को मैं एक लकड़ी की मदद से डालकर पूरा देखता हूँ प्रॉब्लम में आवाज़ है कि नहीं। तो इसका आवाज़ को सोल्व करते हैं। आप देख सकते हैं गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट हो गया है, आवाज़ ज़रा सा भी नहीं था। आप देख सकते हैं झुंझुनाहट का आवाज़ जो था, झुंझुन झुंझुन कर रहा था, ये आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गया। ये कस्टमर से बात करते हैं। भैया हेलो, आप हेलो। हाँ जी बोलिए। बोल रहे हैं ना कि आपका जो गाड़ी का प्रॉब्लम है, बिना इंजन खोले हुए एक स्क्रू की मदद से मैंने ठीक कर दिया। तो बहुत आप की बात है आपका। अरे आप जो बोले कि कोई प्रॉब्लम नहीं, यहीं से प्रॉब्लम है। आवाज़ भी ख़त्म हो गया, खत्म हो गया, आपका पैसा बचा, आप मेरे काम से संतुष्ट है। बस बहुत संतोष है भैया। और आप हम जानते थे? जी बहुत अच्छा तरीका जानते हैं आप। मेरा मोहल्ला का भी है और चैनल भाई भी है, भाई समाचार है, घर में बैठना उठना यूट्यूबर। हाँ चलिए ठीक है, धन्यवाद। आप मेरा सपोर्ट करते रहिए। देख सकते हैं ये बाइक को मैं चला रहा हूँ, आगे चला रहे कस्टमर, पूरा आवाज़ कम, पूरा साउंड हो गया, जरा सा भी बोल नहीं है। ये काम करके संतुष्टि हुआ मुझे। मैं साहिल ऑटो वर्क्स में जाए, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, मुझे आगे बढ़ाएं। धन्यवाद।